Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Azir video mar ara sayinde short vowel a words. यार अगर वीडियो में आ रहा सही थे यार अगर दस मैंने आज दो वीडियो तो ली अब दस मैंने वावेल और वावेल दस मैंने इंग्लिश में हंसवा सुना नहीं A E I O U तो इन दस मैंने साउंड आसे इन साउंड दुआ से तो अब दस मैंने शॉर्ट वावेल साउंड और दुआ से लॉन्ग वावेल साउंड तो यार आगे दस मैंने आ रहा सही थे कि शॉर्ट वावेल द लॉन्ग वावेल साउंड हम दिला और नहीं वाले कैंगरू नहीं वाले ही नरवा दस आ रहा सही आज यार वीडियो में दस आ रहा यान सही थे मैंने शॉर्ट वावेल ए साउंड कैंगरू दस मैंने ऐसा तरह दस मैंने आई लिख दिया यार एग्जांपल आई दस मैंने फॉर्चून देखे दस मैंने हमारा बुझे परिबा एडे ए तुन एडे ए आशिया ठीक है से एडे ए आशिया लेकिन ए तुन दस मैंने लॉन्ग एयर आवाज सुनो बस इंतज़ार दस मैंने ए बी मैंने ए गुण ए बाबू एडे दस मैंने शॉर्ट वावेल एयर आवाज सुने लो जैसे इंतज़ार की दस मैंने फॉर एग्जांपल हम दिला C-A-B केब एडे केब नोगो कैसे इबारे केब हैं गोले आर तू गलत है बगो इबारे दस मैंने C-A-B केब D-A-B डेब F-A-B फेब एडे फेब हैं गोनोगो कैसे फेब फेब ओके हैं दस मैंने की G-A-B गेब गेब नो गेब G-A-B गेब हैं दस मैंने J-A-B जेब जेब नोगो जेब है ना J-A-B जेब हिंदीला L-A-B लेब लेब नोगो ठानी और मानी लॉन्ग वावेल नो मानी लॉन्ग साउंड नोगो शॉर्ट वावेल साउंड इट्स नॉट लॉन्ग वावेल साउंड दिस इज शॉर्ट वावेल साउंड बे गुण दस मानी शॉर्ट वावेल साउंड लेकिन सिर्फ ही नो आरो विषय से आज एग्जांपल हम दस मानी हिंदी दे अब दस माने आरो सही लेकिन शॉर्ट वावेल साउंड ए इन ले दस माने खत्म न जागोई आरो विषय से आज जब वीडियो में दस मानी दूध दाह दे आरो विषय से कैसे हैं दस मानी लेब बादे नेब N-A-B नेब N-A-B नेब नेब नोगो अने नेब ओके हैं दिला T-A-B टेब इबार आला टेब होने वाला टेब T-A-B टेब हैं दिला दस मानी इबार आला आबाग दस मानी ठप होगा ठप नो टेब अने हैं दिला दस मानी B-L-A-B ब्लेब नो मानी ठानी और नो ब्लेब हैं नो ब्लेब ओके ब्लेब हैं दिला दस मानी क्रेप इबारे क्राप नो वो क्राप नो इट्स नॉट क्राप ओके क्रेप C-R-A-B क्रेब ओके हैं दिला D-R-A-B ड्राप नो ड्राप होले गलत जाबो कोई ड्रेप D-R-A-B ड्रेप हैं दिला फ्लाप नो फ्लाप होले गलत फ्लेप F-L-A-B फ्लेप माने इबा ग्राफ है वैसे यार ग्राफ नो इबा ग्रेप G-R-A-B ग्रेप हिंदीला escape S-C-A-B escape it's not escape नो escape S-C-A-B escape हिंदीला stop नो अब सही है stop है कब stop वाले गलत है वो कोई ओके इबा हाँ तुम आडला बस नहीं होले तरीका से इबा आरा फोर सायु इबा मर तुम एडला बस तुम आडले बस नहीं आ अने इबा तरीका से आलो अने इबा दस माने आरा स्टॉप नो जुम स्टेप फॉर आवर वो S-T-A-B स्टेप हिंदीला दस माने इबा दस माने आरा अबिया दस माने स्वैप फॉर ना जुम स्वैप अने S-W-A-B स्वैप हिंदीला स्लेप स्लाप नो स्लेप S-L-A-B स्लेप प्यारा अपन रिपीट करी केप डेप फेप गेप जेप लेप नेप टेप ब्लेप क्रेप ड्रेप फ्लेप ग्रेप स्टेप स्वेप स्लेप ओके तो यार वीडियो दूर रहा तुदी वीडियो पसंद लगे तो दिखले सुंदर लगे तो दिखले ना लाइक शेयर कमेंट हमारे करिबा और सब्सक्राइब करते न पारेबा केल्ला केले सब्सक्राइब कर दो दिखले अनरा फायदा यान एंडिला वीडियो कर दो जो अनरा ते हमेशा है वल्ला मन हो दिखले अनरा दस माने चैनल दस माने सब्सक्राइब कर रखिबा ताकि वीडियो और गो अपलोड ओले मकदा से अनरा हां से फोन से वन तो थैंक यू एवरीवन फॉर वाचिंग दिस वीडियो Allah ida habala samnir brimar das mane ara abadda hujum
আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।